भाई आज हम अपने हेल्पर के देने बनिए वेल्डिंग मारेंगे। ले हेल्प में 50 के पाइप हो गए वेल्डिंग मार के तुम दिखा मार भाई देवाल कैसे मार भाई। इसी तरह तुमको मारना है। जिसको भी भाई को अगर सीखना है तो हमारे पास चले आइए। ये देखिए ये मेरा हेल्पर है, 50 का लाइन है, ये पाऊ मशीन है, इसमें कनेक्शन होगा, ये लाइन अपना ऊपर जाएगा, ये ऊपर आ गया, ये अभी डाले हम लोग 50 का लाइन। चलो मारो।